ओके दोस्तों, तो आज की इस न्यू वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि कॉल लगाने पर आवाज़ ना आ रही है और ना ही आवाज़ जा रही है, तो इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें। तो सबसे पहले सेटिंग ऐप ओपन करिए, फिर ऊपर में ही मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक करिए। कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, सिम 1 और सिम 2 शो करेगा। जिस भी सिम पर कॉल लगाने पर आवाज़ वाली प्रॉब्लम आ रही है उसे सेलेक्ट करिए। फिर सबसे नीचे में ऑपरेटर में भी आपके फ़ोन में मोबाइल नेटवर्क करके भी ये ऑप्शन हो सकता है, तो इस पर क्लिक करिए। फिर ऑटो सेलेक्ट जो है वो कुछ इस तरीके से ऑन मिलेगा, तो इसे जो है वो ऑफ करिए। ऑफ करने के बाद ये थोड़े टाइम के लिए सर्चिंग लेगा, फिर ऑटोमेटिक हायर नेटवर्क पे सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद ऑटो सेलेक्ट आपने जो ऑफ किया है उसे ऑन करिए। ऑन करने के बाद फ़ोन के पावर बटन को टैप करके होल्ड करिए। रीस्टार्ट और पावर ऑफ का ऑप्शन आएगा, तो फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन करिए। जब फ़ोन ऑन हो जाएगा उसके बाद दोस्तों कॉल पे बात करते समय आवाज़ जाने भी लगेगी, साथ ही साथ आवाज़ आने भी लगेगी।